Okay, so let us start this poem, and it has a very interesting title, Run. Okay, भाई भागना किधर है अब इसमें. Basically ये poem जो है वो हमें शहरों की भीड़ भाड़ से जो है दूर nature के बीच में जाने के लिए कहता है, right? शहर से भाग के जो है nature का जो calm, beautiful, कह सकते हो कि landscape है, उसमें जाके हमें enjoy करने के लिए कहता है. So let us, you know, like recite this poem once. We will recite this poem once and then we will try to understand its meaning. Away from the city and into the sun, out to the country, run, run, run. Run in the raindrops, run beneath the trees, run little races with each little breeze. Run down the hillside, run up the lane, run through the meadow, then run back again. Run and be merry all through the day, run to the country, away, away. So well, that's the rhyme, and now let us understand its meaning. Away from the city, मतलब कि शहर से दूर, and into the sun, सूरज की रोशनी में, out to the country, country का मतलब हो गया देहात, गांव वगैरह का एरिया, मतलब कि देहात में, देहात की तरफ दौड़ो दौड़ो दौड़ो, बारिश की बूंदों में दौड़ो, run in the raindrops, बारिश की बूंदों में दौड़ो, run beneath the trees, पेड़ के नीचे दौड़ो, run little races with each little breeze, breeze मतलब ठंडी हवा का झोंका जो होता है, तो ठंडी हवा के हर एक छोटे छोटे झोंके के साथ जो है छोटा छोटा रेस लगाओ. Run down the hillside, run up the lane, पहाड़ी के हिल के साइड में जो है ऊपर से नीचे की तरफ दौड़ लगाओ, लेन में ऊपर की तरफ दौड़ लगाओ, रन थ्रू द मीडो, मीडो मतलब घर के बाहर बिल्कुल जो वो घास वास पेड़ वगैरह सब रहते हैं ना बिल्कुल खाली जगह में, तो रन थ्रू द मीडो, देन रन बैक अगेन, और फिर दौड़ के वापस आ जाओ. रन एंड बी मेरी, दौड़ो और खुश रहो, ऑल थ्रू द डे पूरे दिन, रन टू द कंट्री देहात की तरफ दौड़ो, अवे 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 मतलब किधर से अवे, शहर से अवे. सो वेल दैट्स द पोएम रिटन बाय मैरी डॉन्ट, एंड नाउ लेट अस यू नो क्विकली लुक एट द क्वेश्चन आंसर्स फॉर दिस पोएम एज वेल. फ्रॉम वेयर डज द पोएट वांट अस टू रन अवे, वेल द पोएट वांट्स अस टू रन अवे फ्रॉम द सिटी. रन इन द रेन ड्रॉप्स मीन्स वी शुड गो आउट व्हेन इट इज रेनिंग. Give two pairs of rhyming words from the poem. Okay, two pairs की जरूरत क्या है, ढेर सारा है, sun, run, trees, breeze, hills, lane, again, and then day and away. ये सारे rhyming word है. What path does the poet want us to follow? Let us, you know, like look at stanza 3. Poet जो है, the poet wants us to follow the path. Down the lane or up the lane and then through the meadow. ये सारे रास्ते वो लेने के लिए हमें कहता है वो. Give the lines from the poem that tell us that we can be happy all day. Okay, it's right here. Run and be merry all through the day. ये lines जो हैं वो कहती हैं कि हमें जो है पूरे दिन खुश रहना, हम लोग पूरे दिन खुश रह सकते हैं. With what does the poet want us to run little races? किस चीज़ के साथ पोएट जो है हमें छोटे छोटे रेसेस दौड़ने के लिए कहता है, वेल विद ईच लिटिल ब्रीज, राइट. द पोएट वांट्स अस टू रन लिटिल रेसेस विद ईच लिटिल ब्रीज. वेयर वाज इट, यस यहाँ पर, रन लिटिल रेसेस विद ईच लिटिल ब्रीज. व्हाई डज द पोएट यूज द वर्ड रन सो मेनी टाइम्स इन द पोएम? वेल बिकॉज पोएट is trying to emphasize, poet is trying to keep focus on the word run, right? Because running implies a sense of escaping from something that is boring, and at the same time it also symbolizes, or it also, you know, like shows our happiness, excitement, enthusiasm, etc.
ओके एनीवेज ये तो एक्टिविटी है आपके लिए, आप पेपर बोट्स बनाइए बारिश के दिनों में और दोस्तों के साथ उसको पानी में आप बहा सकते हैं। जस्ट बी केयरफुल, बारिश जब ज़्यादा तेज़ हो उस समय बाहर नहीं रहना चाहिए, या फिर जब आसमान में यू नो लाइक लाइटनिंग वगैरह हो तब भी बाहर नहीं रहना चाहिए। तो वेल दैट इज़ द एंड ऑफ दिस चैप्टर, यू कैन रीड दिस पोएम ऑन योर ओन जस्ट फॉर द सेक फॉर फन, ओके, एंड देन इन द नेक्स्ट लेसन वी विल बी स्टार्टिंग विद अनदर स्टोरी, आई एम फ्लाइंग, ओके, वेल देन हैव फन, बाय बाय।